दोस्तों, ट्रेन के गेट पर सफर करने वाले की एक ऐसी गलती जो आपको भी हैरान कर देगी। यदि आप भी ट्रेन के गेट पर बैठकर ही सफर करते हैं तो यह वीडियो आपके लिए, और ऐसी गलती भूल कर भी ना करें। आइए जानते हैं आखिर उस लड़के के साथ ऐसा क्या हुआ था। दरअसल उस ट्रेन में दो दोस्त गेट पर सफर कर रहे थे और उन दिनों बारिश का मौसम था, जिससे कि ट्रेन अपनी स्पीड से काफी धीमी चल रही थी और रात का समय था। लेकिन गेट पर बैठा एक दोस्त को झपकी आने के कारण वो चलती ट्रेन से नीचे गिर गया। तब दूसरे दोस्त ने शोर मचाया, जिससे कि किसी यात्री ने ट्रेन की चैन खींच दी और ट्रेन थोड़ी आगे जाकर रुकी। ट्रेन रुकते ही कुछ लोग दौड़कर उस लड़के को ढूंढ लिया। वह लड़का झाड़ियों में गिरा था और उस टाइम ट्रेन की स्पीड कम होने की वजह से उस लड़के को ज्यादा चोट नहीं आई थी। किस्मत